बुढ़वा मंगल में सुरक्षा को तार तार करते नजर आए पुलिसकर्मी। कानपुर कमिश्नरेट ब्रीफिंग को पुलिस ने लगाया पलीता। डीसीपी की ब्रीफिंग में सख्त आदेश के बाद भी नहीं मानते पुलिसकर्मी अपने अधिकारियों के आदेश। रैन बसेरा में खराटे भरते कैद हुए पुलिसकर्मी। कैमरा देखते ही पुलिसकर्मियों के हक्के बक्के हुए गुम। मीडिया को देखते ही सिपाही ने लगाई मैराथन दौड़। बुढ़वा मंगल पर्व पर श्रद्धालुओं की सुरक्षा में तैनात थे पुलिसकर्मी। बुढ़वा मंगल पर पनकी मंदिर में जुटती है लाखों भक्तों की भीड़।